हेलो व्यूअर्स, ये मिक्सी ग्राइंडर का जार है और मिक्सी ग्राइंडर के जारों में अगर इस तरह से आवाज़ आ रही हो, देखिएगा। देख रहे हैं व्यूअर्स किस तरह से आवाज़ आ रही है। बुश हमारा सही है, बस आवाज़ आ रही है। तो इसके लिए हम जो है इसको इसकी शाफ्ट को निकाल लेंगे और इस पर रेगमाल मार लिए अच्छे से। रेगमाल मारने के बाद इसमें ऑयल लगा दिए। इसमें हम ऑयल लगा देंगे। ये ऑयल लगा दिया। ऑयल लगा के दोबारा लगाएंगे। ये देखिए ईजिली हमारा जार एकदम फ्री हो जाएगा। अब हम इसको जो है निकाल के, तो ये देखिए थोड़ी शाफ्ट इसके अंदर जा रही है। तो इसके जो बेस को है, ये बेस हम थोड़ा काट देंगे। ये बेस हम जो है प्लास से व्यूअर्स इस तरह से निकाल सकते हैं इसको। तो व्यूअर्स देख सकते हैं हमने उसकी ऊपर की प्लास्टिक की जो लेयर लगी हुई थी, जो नट था, उसको हमने हटा दिया है। अब ये अंदर का नट बचा है जो प्रॉपर। अब जो है हमारी शाफ्ट जब हम डालेंगे इसमें व्यूअर्स, देखिए तो ये हमारी नीचे आ गई। देखिए जितना समझ में आया उतना हम एडजस्ट कर सकते हैं वाशर डाल के।